फिर उसको बदकारी से बचने और परहेजगारी करने की समझ दी। क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कि जिसने अपने नफ्स यानी रूह को पाक रखा वो मुराद को पहुंचा। व क़द ख़ाब मन दस्साहा, और जिसने उसे खाक में मिलाया वो खसारे में रहा। कल्लबत समूद बितग़वाहा, कौम समूद ने अपनी सरकशी के सबब पैगंबर को झुटलाया। इज़ इंबअस अशक़ाहा, जब उनमें से एक